बच्चों कैसे हो आप सब। आज हम साउंड ऑफ ई पढ़ेंगे कि साउंड ऑफ ई डिफरेंट कैसे यूज़ होता है, उसकी आवाज़ कैसे आती है। ठीक है, अब हमारा है यहाँ पर ई, है ना। ई जब हम एज इन हैंड में ए की आवाज़ आएगी तो कहाँ कहाँ पर ई की आवाज़ ऐसे आती है वो हम पढ़ेंगे। जैसे कि यहाँ पर हम देख सकते हैं एच ई एन हैन, पी ई एन पेन, एम ई एन मैन, DEN डन, TEN टेन। फिर हम यहाँ पे पढ़ते हैं NET नेट, WET वेट, MET मेट, LET लेट, JET जेट। ठीक है, तो यहाँ पे हम देख रहे हैं ई का साउंड जो है वो एकदम से आ रहा है ऐसे, जैसे कि। और अब हम पढ़ेंगे यहाँ पे ये BELL बेल। यहाँ पे ई की आवाज़ कैसे आ रही है, एकदम ऐसे आ रही है। तो BELL बेल, WELL वेल, TELL टेल, FELL फेल, SELL सेल। अब आते हैं हम अपनी फोर्थ लाइन में LEG लेग। यहाँ भी ई की आवाज़ कैसे आ रही है, ऐसे आ रही है। LEG लेग, PEG पैग, BEG बैग, EGG एग, KEG कैग। अब आते हैं यहाँ पर हम जहाँ पर ई की आवाज़ जो है वो जैसे कि बी लंबी सी निकलती है। ठीक है, तो वो पढ़ेंगे हम FEFEE सी। इसकी आवाज़ कैसे निकलेगी, यहाँ पे लंबी आवाज़ निकलेगी, ई की ई, फी। SEE सी, TREE ट्री, ट्री। BEAT बीट, यहाँ पर हम इसे बैट नहीं पढ़ेंगे, हम इसे पढ़ेंगे BEAT बीट। यहाँ भी ई का साउंड जो है थोड़ा लंबा सा निकलेगा। MEAT मीट, HEAT हीट, JEEP जीप, KEEP कीप, WEEP वीप। चलो आओ बच्चों एक बार से फिर से दोहराते हैं हम। अब मैं बोलूँगी उसके बाद आप बोलेंगे। ठीक है, पहले बोलूँगी हम HEN हैन, PEN पेन, MEN मैन, DEN डन, TEN टेन। अब आते हैं हम यहाँ पे NET नेट, WET वेट, MET मेट, LET लेट, JET जेट, BELL बेल, WELL वेल, TELL टेल, FELL फेल, SELL सेल, LEG लेग, PEG पैग, BEG बैग, EGG एग। अब हम यहाँ पे ई का साउंड थोड़ा लंबा निकलता है वो देखेंगे। FEE फी, SEEC, TREE ट्री, BEAT बीट, MEAT मीट, HEAT हीट, JEEP जीप, KEEP कीप, WEEP वीप। तो आज हमने साउंड ऑफ ई पढ़ा है। ठीक है बच्चों, अब हम अगला हमारे जो नेक्स्ट वॉवेल है उसके बारे में पढ़ेंगे। AE हो गया, कल हम पढ़ेंगे आई के बारे में। ये वीडियो आपको कैसे लगा सब बच्चे मुझे ज़रूर बताएंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।